मान भाई सबसे पहले जो जिन जानवरों को ये मसला आता है कि वो खाते पीते कम है, जी। तो उनको लगता नहीं है, तो सबसे पहले कोई भी खुराक देने से पहले हमने आपको बताया था कि आपने डिवर्मिंग करनी है। डिवॉर्मिंग जरूरी है। पेट के कीड़े हो गए, जल्दी कीड़े, ये आपने ख़त्म करने हैं। जी। अच्छा, उसके लिए सबसे अच्छा जो बेस्ट हम मसाला देते हैं वो होता है सब्ज़ सब्ज़ ये मसाला। सब्ज़ मसाला जिसे कहते हैं ना ठीक जी, है। वो उसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आज हम आपको बताएँगे। तो इसी